welcome back to your own YouTube channel Mdr Survival Journey and this is Vijeta. I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, सही होंगे, सलामत होंगे. So thank you for giving so much love to my last video. So आपका शुक्रिया अदा कैसे करूँ उस चीज़ के लिए क्योंकि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था. So thank you so much for that whosoever did it. एंड लेट्स मूव टू माई नेक्स्ट वीडियो. जो ये वीडियो है ये जस्ट एक डाउट क्लियर करने के लिए है क्योंकि कमेंट बॉक्स में मैंने काफ़ी बार ये मुझे पूछा गया है कि हमें ना थोड़ा थोड़ा ब्लड निकल रहा है, हम ट्रीटमेंट पे हैं लेकिन थोड़ा थोड़ा ड्रॉपलेट्स जो ब्लड निकलता है तो क्या करें, क्या घबराने वाली बात है कि नहीं है. सो बस यही डाउट क्लियर करने के लिए ये वीडियो है. सो फर्स्ट थिंग ये जब हम ब्लड वोमिट करते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लड निकल रहा है तो वो बहुत ही ज़्यादा सीरियस सिचुएशन है. यू आर इन डेंजर एट दैट सिचुएशन, राइट. तो उस टाइम क्या है, फर्स्ट कंसल्ट योर डॉक्टर. और जहाँ अगर आप घर पे हो या कहीं बाहर हो तो हेड लो पोजीशन ले लें. हेड लो का मतलब कि आपकी जो लेग्स होंगी थोड़ी अपवार्ड होंगी और जो हेड होगा थोड़ा सा लो होगा. आई विल अटैच योर पिक्चर विद इट. सो आप देख लेना कैसे होती है हेड लो पोजीशन. वो लेना बहुत ज़रूरी होता है. इससे क्या होता है कि जो ब्लड है वो निकल जाए क्योंकि ब्लड की प्रॉपर्टीज़ होती है वो क्लॉट कर जाता है बहुत ही जल्दी. अगर क्लॉट कर गया तो वो बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात होगी. सिचुएशन जो है अंडर कंट्रोल नहीं रहेगी और डेंजर वाली बात है, राइट. तो हेड लो पोजीशन नहीं ताकि जितना भी ब्लड निकल रहा है वो निकल जाए. उसमें कोई वो वाली बात नहीं क्योंकि ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो जाता है बाद में अगर जितना भी ब्लड लॉस हुआ है तो. एंड ब्लड लॉस होता क्यों है? एक्चुअली जब इन्फेक्शन होता है तो हमारी जो बॉडी है एंड लंग्स हैं उसमें क्या होता है, कैविटीज़ होती हैं. उन कैविटीज़ में क्या होता है, उनसे जो होता है वो ब्लड निकल रहा होता है. सो उस ब्लड को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है. तो डॉक्टर इस केस में समटाइम्स इंजेक्शंस भी देते हैं एंड मेडिसिन भी सजेस्ट करते हैं. वो मैं नहीं बताऊंगी आपको कौन सी. जो जब आप डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे तो डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे मेडिसिन, क्योंकि मेडिसिन सजेस्ट करना इज़ नॉट माई वर्क. एंड आई थिंक कुछ कोई प्रॉब्लम होगी तो फिर अच्छी बात नहीं होगी ये. तो पर ऐसी भी कोई भी सिचुएशन है तो हेड लो पोजीशन ले लें, अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें और जो भी मेडिसिन और इंजेक्शन वो सजेस्ट करते हैं वो इमीडिएट लें क्योंकि ब्लड क्लॉट हो गया फिर वो ब्लड क्लॉट को निकालना बहुत ही दिक्कत वाली बात होती है. और दूसरी बात, अगर आप ट्रीटमेंट पे हैं और आपको थोड़ा थोड़ा ड्रॉपलेट्स ब्लड आ रहा है कभी खांसी में या फिर ब्रश करते हो कुछ भी ऐसा हो रहा है तो घबराने वाली बात नहीं है. क्योंकि मेरी एक डॉक्टर से बात हुई है, वो टीबी स्पेशलिस्ट है मुंबई से, डॉक्टर ललित. सो उन्होंने बताया कि वो घबराने वाली बात नहीं है कि अगर होता है तो इट्स क्वाइट नॉर्मल. बट अगर को आपको बहुत ज़्यादा ही हो रहा है तो वो नॉर्मल नहीं है, तो अब आपको डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना ही पड़ेगा. थर्ड, ये भी उन्होंने बताया कि अगर हम विटामिन डी लेते हैं रेगुलर बेसिस पे, जो भी डॉक्टर सजेस्ट करते हैं डोज उसका, तो उससे जो है वो कैविटी जो है हमारे लंग्स में जो बनती है कैविटी इन्फेक्शन की वजह से वो भी फिल हो जाती है. सो ये सारी बातें मैंने उनसे डिस्कस की थी क्योंकि मुझे डाउट था एंड आई एम ऑल्सो नॉट अ डॉक्टर. सो मुझे कंसल्ट करके ही आपको बताना है. सो आई होप ये आपका डाउट जो है क्लियर हुआ हो एंड आप थोड़े से पैनिक अब ना हो इस चीज़ को लेके. आई अंडरस्टैंड क्योंकि जब मुझे भी होता था जस्ट हल्का सा भी ब्लड आ जाते तो बुरा हाल हो जाता था क्योंकि वो सिचुएशन हमने देखी है. 2 टाइम्स रिलैप्स हुआ तो प्रॉब्लम हो जाती है, दिमाग में बहुत कुछ चलता है. सो वही चीज़ है कि पैनिक ना हो. अगर आपको थोड़ा बहुत ड्रॉपलेट्स ब्लड के आ रहे हैं क्वाइट नॉर्मल, अपना ट्रीटमेंट कंटिन्यू करें और डाइट अच्छी लें. सो गाइस, थैंक यू फॉर एवरीथिंग. यू गाइज आर सो अमेजिंग. जो भी वॉरियर्स अभी मेडिसिन ले रहे हैं और अपना ट्रीटमेंट पे इतना फोकस करके फाइट कर रहे हैं टीबी को, उन सबको बहुत सारा प्यार, बहुत सारा प्यार. सो ऐसे ही लड़ते रहिए क्योंकि हम सबको जो है टीबी को हराना है. टीबी हमें नहीं, हमें टीबी को हराना. तो ये बात जो अपने दिमाग में डालें जब भी आपको गिव अप करने का या फिर कुछ और भी दिमाग में थॉट्स आए तो ये बात याद रखें कि टीबी को हमने हराना है, टीबी हमें नहीं हरा सकता. सो इसी के साथ आई एम टेकिंग लीव नाउ. सो गाइज, सी यू, बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल. यस, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें.